हेलो गाइस वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। आज दुकान को किए आसी देखते ताको आपण कहतु गोटे फालतू जिनस साइकिल अछि तो ताको साइकिल बाहर नाही। हां ना ना एडा कथा एटा लक्षे टका अरे कोहू ये मा पोना कला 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 ये तू कौन जानी पर मोर सु राउंड देखियो एट देखियो केसो लागो 5 कहीं फोन रे सिम पकेले मोर देखि देबी नी चू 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 हां तळु नुआ फोन काटिले फास्ट हो हला एपुडु इन दुआ आस्ते से डब्बा गोटे जियो अब ना कोन सुबुनी दिन खाई न दे सकाळ से काटी पला न खोल दिन खुली आसी खुली ए खोला इटो इटो दा थे पापा फोन लगे कुछ ब्लैक नहीं है ब्लैक तो भले रिमाइंडिंग कलर टा ना ए टाइप सील कलर आ कवर जबरदस्त कलर ऑन कर बैटरी अच्छे ना बैटरी तो फुल दियो बैटरी नहीं अच्छा पछी देला को आई टाइप सी चार्जर सी ओपन में काटे को के दे तीन देखो ये कौन दौनी ना ईयरफोन को चलती कवर की ना चार्जर रात के मिनट चार्जर तो घर को लो तो डब्बा का और नुआ को पके दबो फैन कवर ग्लास हैं दे दे हम तो मैं करे आसे नहीं चेक कर दो हम दिलो तो कर दोनों कर देबी सेकंड वो रीजन तो पाइयो से रीजन ए मेन नोट 7s रो बैक केते हाइट रोथला देखंतु टोटल फिटिंग हेउ नथला तार पैनल ब्रांड थिला सब किछि क्लियर करी की तासे तो ओरिजिनल बैटरी फिटिंग करिया पड़ला एमआई रो ओरिजिनल बैटरी फिटिंग कला तो आपनकर फोन अरे आ पैनल ता सहित पूरा परफेक्टली बसियो आ बैक पैनल ले कोठी गैप नहीं नले फास्ट थर को जो बैटरी पड़ी था बैटरी कंपनी रो मु ना देखौनी ये जो बैटरी पड़ी था एटा हाइट बहुत होतला जाय कि थिकनेस तार बहुत माने बैटरी रो मोटा बहुत थिला जे बैटरी टा वो हे पर नथिला फिटिंग बैक कवर टाइम पूरा हाइट रहउतला जेपर ओरिजिनल मगई की ओरिजिनल आपनकर एमआई रो बैटरी फिटिंग कला पर ही परफेक्ट बैक पैनल टा फिटिंग हो पार मुझे क्लीन करी बैक फिटिंग करी आपन को देखो केमती कौन होइतला आपन जेकोसी मॉडल हो ओल्ड फोन आपन रिपेयर करि परिबे ओल्ड फोन एक्सचेंज भी करि परिबे ऑफर हमर रही सीमित समय पे
ଆପଣ ଯଦି ଭିଜିट କରୁଛନ୍ତି ମୁଁ ଆପଣଙ୍କୁ ଆड्रेस डिटेल्स और मोबाइल नंबर कॉन्टैक्ट नंबर भी आपको शेयर करदेवी। डिटेल्स आपणकर यहाँ कार्ड रोचे एड्रेस मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। एनी मॉडल आप रिपेयर करेंगे एक्सचेंज करेंगे एनी मॉडल आपणकर जर किसी बैटरी इश्यू रोचे कि डिस्प्ले इश्यू रोचे आपणकर एमती डिस्प्ले फाटी जाइए आप एक्सचेंज भी कराई पारे प्लस रिपेयर भी करेंगे जमीक कि आपंकर यहाँ धर फाटी जाइए स्क्रीन रिप्लेसमेंट करने चाहते स्क्रीन भी रिपेयर स्क्रीन भी रिप्लेसमेंट हो पार। पलि ए देखो पलि पुआ देख तो फटो उठे छाड़िलानी କରୁଛ ବହୁତ ଖରା ହଉଛି। आज किए आसी देख आज खाली पादर स्टॉट्स देखो पिंधिले फुटबॉल खेल जी फुटबल खेली आई आओ से ढिला कर ढीला देखो पिंधि आसुनी सुन एड़ा नहीं पिंधि आसुनी एड़ा नहीं जाए बेरो हैला एड़ा पड़ला मते 1100 केते 49 माने 1149 और Okay. इसान मेरो निजे व्हाइट कलर रो स्टोन रो सेरा पड़ला 1150 बाबा टंकाडा कम माने 100 पैसा कम सब हिसाब रखुच आप सिर्फ ज्ञानी आसला लोक। बेला देखली। भाई कौन हाथ रे नेलु मोर स्नो स्प्रे नहीं पड़िबे तो इधर हम उठी जाउ छी आपण मन देखि पथि हमर चंगू भाई आछन मंगू सेरा भाई मतलब कोन सहज रो कोलु मंगू भाई कोन अछन एबे एटा दुकान में तादर डेम देखि बरते ई दुकान को आसी मो ना कहिबे फ्री रे मिलियो जा तो माने 500 ऊपर ना बनी आ 200 ऊपर ना बनी बाय गाइस आसुरे देखि मु के जाई देखो डाके की इस पगला भाई छिड़ाई चंदी चली गेलु बड़ा जो एमआई फोन देखुली देखो पूरा कंप्लीट हो गला एबे रबर मार देछि कारण रबर न मारले एटा सुखीबनी आ केते समय आपको एमती धरिक रखियो से रबर मरा जाइए पूरा कंप्लीट स्ट्रांग हो गला पर रबर पड़ा माने अठाटा सुखी गला पर रबरटा काढी दो एटा थिकनेस वाला थिला माटीटा भारी लगा फोन
चंगू ए रील्स देखुछन देखंतु आ गोटे चंगू आसिले सानो चंगू हेलो गाइस कहि दिलो तो हेलो गाइस कहबो थिंक एइतला फोन दु आपण किछ फोन आपण एटा जो पैंट पिनचनी चिरा फटा ना मुसा कटा ए जो केते मुसा टंका पैंट जानिचु मुसा कटा पैंट जस्ट 15,000 14,000 आज ब्लॉग को एठू विदाय नौची रहूची गुड नाइट आज काली सकाळे दी तीनटा फिटिंग हो कॉम्बो मैं आपको तार डिटेल्स देखिए केमती कौन फाटी केमती कौन फिटिंग हम रहूची बाय बाय टेक केयर।